أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتا ہے, خطاب کرتا ہے ایمان والوں کو, اے ایمان والوں. اس طرح کا خطاب قرآن مجید میں تقریباً 90 جگہ پر آیا ہے. سورہ بقرہ کے پہلے پارے میں یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعینا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب الیم. وہاں پہلی آیت ہے جس میں یا ایھا الذین آمنوا کہا ہے, اور آخری آیت سورہ تحریم میں ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. یہ اس درمیان میں غالباً 90 مقام پر یا ایھا الذین آمنوا, جب اللہ رب العالمین اس طرح کا خطاب کرے ایمان والوں کو, متوجہ کرے, تو ایمان والوں کو چاہیے کہ کان دھڑے کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ جب اس طرح کا خطاب کہیں ہو قرآن مجید میں تو ایمان والوں کو چاہیے کہ وہ اس کو غور سے سنیں, کیونکہ اللہ رب العالمین یا تو کسی اہم بات کا حکم فرما رہا ہے یا کسی سنگین کام سے روک رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس خطاب میں تمہارے لیے عزت ہے کہ اللہ رب العالمین تمہیں ایمان والا کہہ کر پکار رہا ہے. ایک اور فائدہ یہ ہے کہ جو بات کہی جا رہی ہے اس کو سنو اور اس پر عمل پیرا ہو, کیونکہ وہ تمہارے ایمان کا لازمی تقاضا ہے. تم ہی اللہ کی آیتوں کو سنتے ہو, سمجھتے ہو اور ان پر عمل کرتے ہو. اس لیے اے ایمان والو, سنو جو تم کو کہا جا رہا ہے. اگر تم نے وہ بات جو اللہ نے کہی ہے اگر تم نے اس کو فالو نہیں کیا, حکم کی بجا اولی نہیں کی, منع کردہ چیزوں سے باز نہیں آئے, تو یہ تمہارے ایمان کے نقص کی اور کمزوری کی دلیل ہوگی. بہرحال توجہ فرمانی چاہیے ایسی تمام آیتوں پر جس میں اللہ رب العالمین خطاب کرتا ہے, متوجہ کر کے آپ کو حکم سنا رہا ہے. کہتا ہے کہ اے ایمان والو, تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. اس سے معلوم یہ ہوا کہ یہ روزہ قدیم عبادت ہے, کوئی جدید عبادت نہیں ہے, یا تم پہلی قوم نہیں ہوئے امت محمدیہ جس پر یہ روزہ فرض کیا گیا. یہ اللہ تعالیٰ کی قدیم عبادت ہے جو ہر امت پر فرض کی جاتی رہی ہے, حضرت عیسیٰ پر, حضرت موسیٰ پر, حضرت عیسیٰ اور موسیٰ پر, اس سے قبل کے بھی انبیاء کرام پر. یہ کہہ کر کہ اللہ تعالیٰ کیا کہنا چاہتا ہے, آپ کو تسلی دینا چاہتا ہے کہ آپ یہ سمجھو کہ یہ عبادت قدیم عبادت ہے, سب نے عبادت کی بجا عوری کی ہے, ہم کو بھی کرنا چاہیے. یہ تسلی ملے گی آپ کو کہ اس عبادت میں ہم دوسری قوموں کے ساتھ شریک ہیں. اب اس وقت دیکھیے رمضان میں ایک روزے کا ایک مزاج ہے کہ یہ مہینہ رمضان روزے کا ہی مہینہ, تو سب کے لیے روزہ رکھنا آسان ہے. غیر رمضان میں اگر کوئی روزہ رکھتا ہو ایک تھا دکھا آدمی, تو اگر آپ کہیے کہ بھائی روزہ رکھو سنیچر کا, سوموار کا, جمعرات کا, تو بڑا شاق گزرتا ہے, بوجھل گزرتا ہے. اور اس وقت ایک مزاج ہے بھائی کہ یہ مہینہ ہی روزے کا ہے, تو اس کو دیکھ کر کے, سب کو دیکھ کر کے, گھر کے جو بچے ہیں وہ بھی روزہ رکھنے کے لیے آ پاتا ہے کہ ہم بھی روزہ رکھیں گے. تو اس طریقے سے جب ایک کام میں سب شریک ہوتے ہیں تو کام کرنے میں مزہ بھی آتا ہے اور کام کا بوجھ بھی کم پڑتا ہے. لگتا ہے کہ صاحب یہ ہمارے ہی لیے اکیلے تھوڑی بوجھ ہے, سب لوگ رکھ رہے ہیں. تو اس طریقہ سے ذہنی اور قلبی سکون ملتا ہے. اور دوسرے یہ کہ اللہ رب العالمین ہمارے اعمال کی تکمیل کرنا چاہتا ہے, کیونکہ اللہ رب العالمین کا یہ طریقہ ہے کہ اس نے کوئی ایک عبادت فرض نہیں کی ہے, کچھ عبادت بدنی ہے, کچھ مالی ہے, کچھ جسمانی اور مالی دونوں ہیں, کچھ عبادتیں ایسی ہیں جن کا تعلق کرنے سے ہے, کچھ عبادت ایسی ہے جس کا تعلق ترک کرنے سے ہے, جیسے روزہ ہے اس میں ہم کچھ کرتے نہیں ہیں, صرف کھانا پینا شہوت اور جمع کو چھوڑتے ہیں, کرتے کچھ نہیں. نماز تو ہر دن پڑھتے ہیں, آج بھی پڑھتے ہیں رمضان کے دن میں, کرتے کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ چھوڑتے. تو روزہ میں کرنے کا کچھ نہیں ہے, روزہ صرف ترک کا نام ہے, جبکہ نماز کرنے کا نام ہے, پرفارم کرتے ہیں رمضان کو, زکوٰۃ دیتے ہیں, حج کے ارکان ادا کرتے ہیں, لیکن روزہ میں کرتے کچھ نہیں, صرف چھوڑتے ہیں.
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुतरव्वा इबादत फ़र्ज़ की है ताकि वो बंदों को देखे, आजमाए कि ये सब काम करता है कि नहीं। कुछ लोगों के लिए करोड़ों रुपया खर्च करना आसान है, लेकिन कहीं एक महीना रोज़ा रखना होगा, 14 घंटा 16 घंटा भूख और प्यास की शिद्दत बर्दाश्त करनी पड़ेगी, तो उसके पसीने छूट जाएंगे। तो अल्लाह ताला इम्तहान लेना चाहता है कि देखें तुम्हारा ईमान कैसा है, तुम हमारे कहने पर खाना पीना छोड़ सकते हो कि नहीं छोड़ सकते, अपनी बीवी को छोड़ सकते हो कि नहीं छोड़ सकते। तो इस तरीक़ा से अल्लाह ने मुतनव्वी इबादत फ़र्ज़ की है ताकि बंदों का पूरे तरीक़े से टेस्ट ले सके। बहरहाल हमारे आमाल की तकमील के लिए अल्लाह ताला ने हम पर रोज़ा फ़र्ज़ किया, जिसमें हम फजर सादिक से लेकर के गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने और सोहबत व जमा से रुके रहते हैं। और फिर जो चीज़ें रोज़े को डैमेज करती हैं, झूठ फरेब मक्कारी रगाबाजी और इसी तरीक़े से गीबत और चुगली वगैरह वगैरह, इन चीज़ों से हम परहेज़ करते हैं। तो रोज़ा रुकने का नाम है सुबह सादिक से लेकर ग़ुरूब आफ्ताब तक अल्लाह सुबहानहु ताला की इबादत और तकर्रुब की गर्ज से। यूँ कोई दिन भर ना खाए लेकिन मकसद तकर्रुब इलल्लाह ना हो तो वो रोज़ा नहीं। लेकिन आप इबादत के नियत से अल्लाह सुबहानहु ताला से क़ुर्बत हासिल करने के लिए ही छोड़ते हैं कि अल्लाह हमारा अल्लाह इससे खुश होगा और हमको सवाब देगा। इसलिए मन साम रमज़ान ईमान व एहतिसाब, अल्लाह पर ईमान रखते हुए और सवाब की नीयत से अगर आप रोज़ा रखते हैं तब आपका गुनाह माफ़ होगा, रोज़ा कबूल होगा। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि ये इबादत कदीम इबादत है, लिहाजा तुम खुशी से इसको कबूल करो। एक तो ये तसल्ली हुई, आपकी हौसला अफजाई हुई, और सिर्फ इतने नहीं कहा, आगे और भी वजह कही है, लेकिन रोज़े की गर्ज़ और गायत बता दी बहुत एक मुख्तसर लफ्ज़ के ज़रिए, लअल्लकुम तत्तकू। ये रोज़ा अल्लाह ने इसलिए फ़र्ज़ किया ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। सोचो, कुछ देर के लिए सोचो कि अल्लाह के कहने पर तुमने खाना पीना शहवत और जमा तक कर दिया जो हलाल है तुम्हारे लिए, ये तुम्हारी बुनियादी ज़रूरत है, फिर उसी अल्लाह के कहने पर तुम गुनाह क्यों नहीं छोड़ते जो तुम्हारे दीन और दुनिया को बिगाड़ने वाली चीज़ है। तो इस तरीके से तुम्हारे अंदर ये दाइया पैदा होगा कि जब हम खाना पीना छोड़ सकते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के कहने पर, तो उसके कहने पर बुराइयाँ क्यों नहीं छोड़ सकते। तो नेकी की वजह अवड़ी और बुराई से बचने का दाइया और जज्बा तुम्हारे दिल के अंदर पैदा करे, इसके लिए हमने रोज़ा फ़र्ज़ किया है। बहुत जामियत के साथ अल्लाह ने रोज़े की शरई हिकमत बताई। अब उसके बाद जिस्मानी भी हिकमत है, मुआशरती भी हिकमत है, वो सब का मौजू अलग है। कितने लोग ऐसे हैं जो सिर्फ तिब्बी फ़ायदे ही गिराते हैं, लगता है कि ऐसे रोज़ा एक इलाज है, बिल्कुल इलाज है। अब इस वक्त पूरा दुनिया में रिसर्च चल रहा है कि रमज़ान का रोज़ा 30 दिन का कितना बड़ा है, कैंसर की बीमारी ख़त्म होती है, तो ब्लड प्रेशर कम होता है, तो शुगर कम होता है, तो वेट कम होता है, तो घुटने का दर्द कम होता है। तो अब इसके ऊपर पूरी एक स्टडी कर रहे हैं दुनिया में लोग, वो सब फ़ायदा है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला के निज़ाम में, अल्लाह ताला की इबादत में फ़ायदा ही फ़ायदा है, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए, फोकस इस बात पर करना चाहिए कि शरई हिकमत क्या है उसको देखें। सेहत सानवी दर्जे की चीज़ है, हमारे लिए सबसे अहम चीज़ तकवा है, अल्लाह की महब्बत है, अल्लाह ताला के आमाल की वजह आवरी और गुनाहों से इज्तनाब है, और ये कैफियत सबसे ज़्यादा रोज़ा हमारे अंदर पैदा करता है। इस मकसद को सामने रखिए। दूसरी तसल्ली अल्लाह ताला यूँ दे रहा है, अय्याम मादूदात। एक तो ये कदीम इबादत है, इसलिए भी तुमको रोज़ा रखना चाहिए, बढ़ चढ़ के शौक़ से रखना चाहिए। और दूसरे के गिनती के चंद दिन तो हैं, मादूदात, मादूदा की जमा है, जमे किल्लत है, गिनती के चंद दिन है, चंद दिन, 360 दिनों के अंदर में, 355 दिनों के अंदर में 30 दिन या 29 दिन रोज़ा रखना है। कितनी तेज़ी से अय्याम गुजरेंगे आपको एहसास तक नहीं होगा, पूरी ज़िंदगी इंसान की 60-70-80 साल गुजर जाती है, लगता है कि अभी दुनिया में आए थे, अभी चल चलाव हो गया, देखते देखते गिनते गिनते दिन ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन ये हमारी बदनसीबी है कि जैसे जैसे हम रमज़ान के करीब होते जाएंगे, ख़त्मी के करीब, रमज़ान ख़त्म के करीब होते जाएंगे, हमारी मस्जिदों से लोग घट छटते चले जाएंगे। पहले 10 दिन में खूब भीड़ है, 20 मिनट के अंदर लगेगा कि सब आधे लोग हो गए। अरे और ज़्यादा तेज़ होना चाहिए कि अय्याम जा रहे हैं, तेज़ी से जा रहे हैं, हमको ज़्यादा से ज़्यादा इसका फ़ायदा उठाना है। तो जैसे जैसे वक्त करीब हो, रमज़ान एंडिंग के करीब हो, हमारी मेहनत और हमारी मशक्क़त और इबादत के लिए बढ़ जानी चाहिए, तो उल्टा हम काम करते हैं। शुरू में तो बड़ा जोश रहता है, और जैसे जैसे अय्याम गुजरते हैं और हमारी रग़बत कम होती चली जाती है, जबकि जोश और बढ़ना चाहिए, इबादत करना चाहिए और चढ़ना चाहिए। तो अल्लाह ने फरमाया अय्याम मादूदात, गिनती के तो चंद दिन है, देखते रहोगे
कैसे निकल जाएगा फुर से। तो ये भी अल्लाह ताला आपके हौसले को बढ़ा रहा है कि शौक से इबादत करो। और उसके बाद एक बात और कह रहा है कि देखो ये फ़र्ज तो मैंने किया और आसानी फिर भी दे रहे, ये भी एक गोया तरगीब ही है कि उसके बावजूद भी कि हमने 360 दिनों के अंदर सिर्फ 29 और 30 दिन का तुम पर रोज़ा फ़र्ज किया है, उसके बावजूद भी हमारी तरफ से रियायत ये है कि जो कोई बीमार है या कोई मुसाफिर है और उसकी बीमारी के बढ़ जाने का अंदेशा है या बीमारी से शिफायाबी में ताखीर होने का इम्कान है या डॉक्टर ने हर 3 घंटे 4 घंटे पर दवा का इस्तेमाल ज़रूरी करार दिया है, अगर इसको नहीं हम अमल में लाएंगे तो हमारी बीमारी प्रोलॉन्ग हो जाएगी, बढ़ जाएगी, तो अल्लाह कहता है कि आप रोज़ा तोड़ लो, जब सेहतियाब होगे तो रोज़ा रखोगे, साल भर है तुम्हारे सामने पड़ा हुआ, फ़ैयामिन ओखर, मुसाफिर हो सफ़र में जा रहे हो, सफ़र में कुछ मशक्क़त का अंदेशा है, अंदाज़ा है कि मशक्क़त हो रही है तो रोज़ा तोड़ लो, अफजल है रोज़ा तोड़ लेना। लेकिन अगर बिल्कुल हलकान हो रहे हो सफ़र में और रोज़ा रखे हुए हो और हलकान हो रहे हो तो वाजिब है कि रोज़ा तोड़ो। लैसा मिनल बिर्र अस्सियाम फी सफ़र, ऐसा हलकान होने वाले के लिए कोई भलाई नहीं है कि वो रोज़ा रखे, लेकिन थोड़ी सी तकलीफ़ हो रही है लेकिन बर्दाश्त के काबिल है तो भी अफजल है कि रोज़ा तोड़ो, लेकिन कोई तकलीफ़ नहीं, एकदम ऐसे ही रखा जैसे कि सफ़र और हज़र आपका दोनों बराबर है, यहाँ से एसी गाड़ी में गए एयरपोर्ट, एयरपोर्ट पर बैठे हवाई जहाज़ में, वहाँ से पहुँच गए बेंगलोर, वहाँ से फिर एसी गाड़ी आई आपके सामने, बैठे चले गए अपनी ऑफिस में, वो ऑफिस भी एसी है, माशाल्लाह इफ्तार का वक्त हो गया, लगा कि कलकत्ते में घर में थे, उससे ज़्यादा आराम सफ़र ही हुआ आपको या उतने ही हुआ, तो कह के लिए तोड़िएगा, रखिए रोज़ा। अगर चे इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह कहते कि ऐसी हालत में भी रोज़ा तोड़ लेना अफजल है, लेकिन अहले इल्म ने कहा है कि अय्याम फजीलत के हैं रमज़ान के, इसलिए अगर कोई तकलीफ़ नहीं हो रही है तो भैया रोज़ा रखो, लेकिन अगर तकलीफ़ और मशक्क़त का है कुछ मामला तो अफजल है कि रोज़ा तोड़ो, और एकदम हलकान हो रहे हो, बोझल हुए जा रहे हो, सामान लिए हुए, बच्चा संभाले हुए, अटैची संभाले हुए, पसीने से शराब ओढ़ो और हलक में कांटे चुभ रहे हैं और एकदम हलकान है, लग रहा भाई क्या बात है भाई, रोजे से है ना, रमज़ान है, अरे बेवकूफ़ रोज़ा तोड़ो, अल्लाह की रुख्सत से फ़ायदा उठाओ, अल्लाह ताला को अपनी उसकी रुख्सतों पर भी अमल किया जाना इतना ही पसंद है जैसा कि उसके हुक्म पर अजीमत पर पहले हुक्म पर अमल करना पसंद है। तो अल्लाह कह रहा कि हमने रोज़ा फ़र्ज तो किया है लेकिन आसानी तुम्हारे लिए दी है कि अगर तुम मरीज़ हो और मुसाफिर हो तो रोज़ा तोड़ लो, अफ़ईदत मिन अय्यामिन उखर, और दूसरे किसी भी दिन में रोज़ा रख लो, बड़े दिन का रोज़ा है, गर्मी में मई जून के अंदर रमज़ान पड़ता था, उसके छूटे हुए तुम्हारे 5 रोज़े हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जाड़े के दिनों में जनवरी फरवरी में रख लो, तो छोटा सा दिन है, ठंडा दिन है, ये भी अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि जिस महीने में रमज़ान पड़ा था उसी महीने में रोज़ा पूरा करना पड़ेगा, नहीं, जब तुमको सहूलत हो कर लो, छोटे दिन का रोज़ा बड़े दिन में, बड़े दिन का रोज़ा छोटे दिन में, जैसे चाहो पूरा कर लो, लगातार कर लो या अल्टरनेट कर लो या 2 दिन के बाद 4 दिन के वक्फे से करो, लेकिन करो पूरा। अल्लाहु अकबर। और अला सफ़र, जब सफ़र पे जा रहे हो तो रोज़ा तोड़ लो। अब इख्तलाफ है फुकहा में कि अगर कोई आदमी गठड़ी अपनी बांधे हुआ है, तैयार है अब निकलने के लिए, गाड़ी लगी हुई, तो क्या घर से खा पी के चले या शहर को पार कर ले तब खाए? तो जमहूर ने कहा कि नहीं, घर से खा के ना निकले, बाहर निकल कर के शहर के अंदर में जाए, कुछ दूर जाओ 2-4-5 किलोमीटर, तो उसके बाद खाते हुए चले जाओ। अब कुछ लोगों ने कहा नहीं, चूंकि इरादा पक्का है कि निकलना ही निकलना है तो घर से भी खा के निकल सकता है, लेकिन बेहतर यह है कि अख्तलाफ से बचते हुए जिस तरीके से कसर नमाज हम अपनी आबादी से, शहर की आबादी से बाहर निकल करके कसर शुरू करते हैं, अगरचे वहाँ भी कुछ उलमा ने कहा है कि अगर सफ़र का पक्का इरादा है तो घर ही में दूरीगत पढ़ के निकलेगा, क्योंकि वो आला सफ़र है, तैयार है सफ़र के ऊपर, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में पढ़ते थे 4 रकअत और ज़ुल्हुलैफ़ा में 6 मील के फासले पर जाकर के असर पढ़ते थे, दूरीगत आबादी को छोड़ देते थे, आगे बढ़ते थे तब कसर शुरू होता था, तो उसी तरीके से आबादी से निकल जाओ तब रोज़ा तोड़ो, फ़ैदा तुम्हें नहीं आमिल। उसके बाद ये तो पहला हुक्म है, उसके बाद चूंकि जब जैसे रोज़ा अल्लाह ने फ़र्ज़ किया, लोग आदत, लोगों के अंदर आदत नहीं थी रोज़ा रखने की, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऑप्शनल मामला कर दिया, कहा देखो रोज़ा तुमने फ़र्ज़ किया है गिनती के चंद दिनों के, लेकिन अच्छा उसमें भी तुम्हारे लिए रुख्सत है जब बीमार हो और मुसाफिर हो तब, कि रोज़ा तोड़ो बाद में रखोगे, लेकिन
लेकिन इसके बावजूद भी अगर कोई शख्स ताकत रखते हुए रोज़ा नहीं रखना चाहता है तो कोई हर्ज नहीं। एक मिस्किन को खाना दे दो, एक मिस्किन को हर रोज़े के बदले में खाना दे दो, भरपेट पका करके खाना दे दो। और अगर खाना नहीं खाना चाहता है तो खाने की अशिया दे दो, जो खाते हो तुम्हारी जो खुराक है वो आधा सा दे दो, चावल और आटा दे दो उसको आधा सा। ये आधा सा कहाँ से हम लोग ले आते हैं? लाते हैं। फमन कान अमीन को मरीज ना हो वही अजन रास ही फसीद ये तुम सियामिन सदाकदीन और सुख। हज और उबरा में अगर कोई आदमी एहराम के मुनाफी कोई काम करेगा तो उसको फिदिया देना है। फसीद ये तुम सियामिन रोज़ा रखना है और सदाकदीन या सदका देना है या जबह करना है। काद बिन उजरा की रवायत है सही है इनके अंदर कि रबी साहब ने फरमाया कि रोज़े से मुड़ा 3 दिन रोज़ा है और मिस्किन को खाना देना है 6 मिस्किन को, 3 सा 3 सा 6 मिस्किन को। तो 6 मिस्किन को अगर 3 सा देंगे तो आधा सा पड़ेगा, तो यही से फिदिया की मुकदार क्या हो गई? आधा सा। और या तो फिर बकरी जमा करो, 3 मामले ऐसे जो तुम्हारे लिए आसान हो वो करो। तो यही से ये बात ली गई कि रोज़े का फिदिया कितना होगा? आधा सा। अब सा के अंदर चूंकि इख्तिलाफ है, किसी ने कहा 3 किलो, किसी ने कहा 2.5 किलो, किसी ने कहा 2 किलो, किसी ने कहा 2.25 किलो, लेकिन सबसे बड़ा कौल जो है वो 3 किलो का है। इसी पर हम लोगों का अमल है ताकि कोई शुबा ना रह जाए। लिहाजा 1.5 किलो चावल या आटा जो आप खाते हैं जिस मैयार का, उस मैयार का गल्ला उस मिस्किन को देना होगा। अब कुछ पूछते हैं लोग, मौलाना साहब रुपया दे दे तो क्या हर्ज है 1.5 किलो चावल का? हमने कहा हर्ज है वो इस तौर पर कि कुरान ने कहा ताम मिस्किन, एक मिस्किन का खाना, खाने का रुपया नहीं, खाने की कीमत कुरान ने नहीं कहा। इसे देना तो होगा आपको खाना ही, या तो पका हुआ दीजिए या कच्चा दाना दीजिए, लेकिन देना पड़ेगा खाना, पैसा से काम नहीं चलेगा। 30 दिन का रोज़ा है, 45 किलो चावल की 1 बोरी दे दीजिए। अब 1 मिस्किन को दीजिए या 10 मिस्किन डिस्ट्रीब्यूट कीजिए, वो आप जानिए, 1 को भी दे सकते हैं और 30 दिन क्या 30 मिस्किन को भी आप दे सकते हैं, माशाल्लाह पूरी गुंजाइश मौजूद है। फमन तक वो आखिर आखिर जो नेकी का काम करता है वो उसके लिए हक में बेहतर है। लेकिन इस ऑप्शनल मामले के बावजूद भी अल्लाह कह रहा है कि ताकत रखने के बावजूद भी रोज़ा ना रख करके फिदिया दो, लेकिन अगर रोज़ा रखते हो तो ये बेहतर है। क्या अंदाज है कुरान का, देखिए रोज़े की तरफ माइल कर रहा है अल्लाह ताला कि रोज़ा रख लो तो अच्छा है, फिदिया के मुकाबले में रोज़ा रखना अफ़ज़ल। जैसे लोग शराब के अरब वाले आदि थे तो पहली जो आयत कुरान में उतरी उसमें कहा गया कि ए लोगो शराब के अंदर नफ़ा भी है और नुकसान भी है, लेकिन नुकसान का पहलू ज़्यादा। ये पहली आयत थी शराब के लिए, ताकि जो अकलमंद आदमी हो वो समझे कि जब नुकसान का पहलू ज़्यादा है तो अकलमंद आदमी वो काम करता है जिसमें नुकसान कम हो, फ़ायदा ज़्यादा हो। कहा जाए कि इस काम में फ़ायदा ज़्यादा है, इसमें कम है तो कौन सा काम करोगे जिसमें फ़ायदा ज़्यादा है? कहा जाए ये धंधा करोगे इसमें नुकसान ज़्यादा लगेगा फ़ायदा कम होगा तो कौन सा काम करोगे जिसमें नुकसान कम लगे? तो अल्लाह ने कहा कि शराब और जुए में फ़ायदा तो है लेकिन नुकसान फ़ायदा से ज़्यादा है, ताकि अकलमंद आदमी नुकसान को देख करके रुके। फिर उसके बाद एक स्टेप और आया, तदरीजी तौर पर हराम किया जा रहा है। कहा गया कि नमाज के औकात में शराब मत पियो, नमाज के अलावा औकात में पियो, समझा? तो अब हर 2 घंटे 2.5 घंटे पर नमाज है तो नशा उतरता नहीं था, बस एक ही वक्त रह गया कि ऐशा की नमाज के बाद जाके ड्रिंक कर ले और फजर तक ठीक हो जाए। अब हो गया कि दिन भर में सिर्फ 1 मरतबा। अब उसके बाद जब लोगों की आदत थोड़ी और छूटी तो अल्लाह ताला ने उसके बाद फाइनल हुक्म लगा दिया कि खबरदार अब अगर मुसलमान हो तो तुमको ये ऑर्डर किया जाता है कि शराब को हाथ मत लगाओ, जुए को हाथ मत लगाओ, ये नापाक चीज़ है, हराम है, शैतानी अमल। अब इतने लोग आदत उनकी अच्छी हो गई थी, सुधर गए थे कि अगर जाम मुँह तक था तो वहीं से छोड़ दिया उन्होंने और फिर कभी पलट के देखा भी नहीं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन भी रोज़े की तरफ लपका रहा है ये कह करके कि रोज़ा चाहो तो रखो, चाहो तो मिस्किन को खिलाओ, लेकिन बढ़िया है कि रोज़ा रखो। तो आप रोज़े पर आमादा हुए। उसके बाद रब्बुल आलमीन ने फरमाया शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरान, वो अय्याम मादूदात कौन है? जिन अय्याम मादूदात का रोज़ा फ़र्ज किया गया है वो अय्याम मादूदात कौन है? किस महीने के अय्याम मादूदात? गिनती के उसी का बदल है ये शहर रमज़ान अल्लज़ी, रमज़ान का महीना है वो अय्याम मादूदात, वो तुम्हारे गिनती के जो अय्याम रोज़े के वो माहे रमज़ान है। ये माहे रमज़ान 29 का भी हो सकता है, 30 का भी हो सकता है, इसके आपको रोज़े रखने,
समझा के फमन शहीद अमीन, जिसमें अल्लाह ने कुरान उतारा जो है सरापा हिदायत की किताब है, और हिदायत के साथ ही बैनाती मिनल खुदा, हिदायत के ऊपर बड़ाहीन है, बड़ाहीन फातिया है, और हक और बातिल के दरमियान फ़र्क डालने वाली किताब है। इतनी अजीम किताब इस महीने में उतरी, यकीनन ये महीना जिसके अंदर अल्लाह ने, जिस महीने को अल्लाह ने रोज़े की इबादत के लिए चुना, जिस महीने में अल्लाह ताला ने अपनी जाम तरीन किताब कुरान मजीद नाजिल की, वो यकीनन वो महीना इस लायक है कि उसको इबादत का एक मौसम बना दिया जाए। और इसीलिए मुसलमानों को चाहिए कि इस मौसम का भरपूर फ़ायदा उठाएं, जिसमें जो देर की भी कर सकते हो आप, जानी माली बदनी तिलावत जिक्र वगैरह सब कर दीजिए। उसके बाद फरमाया गया फमन शहीद अमीन को मुशर, अब सुनो अब ऑप्शनल ख़त्म हो रहा है, अब जो कोई महीने को में हाजिर हो यानी घर पे हो, मुसाफिर ना हो, मरीज भी ना हो, सेहतमंद हो, तो अब उसको फल यसुम हो, इस महीने का उसको रोज़ा ही रखना होगा, अब ऑप्शनल ख़त्म। तो गोया कि वो जो आयत थी कि जो ताकत रखते हुए भी फिदिया दे दे और रोज़े से छुट्टी ले ले, यह हुक्म कैंसिल। अब आया हुक्म कि नहीं अब रोज़ा रखना ही होगा, और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से कहा नहीं नहीं कैंसिल नहीं है, ये कहिए कि वो बूढ़े मर्द और बूढ़ी औरतों के लिए, सख्त बूढ़े मर्द बूढ़ी औरतों के लिए, जो रोज़ा रख नहीं सकते हों, रोज़ा बिल्कुल शौक के हो लगे कि जान पर बनाएगी उनकी, मरने के करीब हो जाते हैं, इतने बूढ़े हैं, ज़ईफ़ुल उम्र है, कमज़ोर हो गए हैं, रोज़ा नहीं रख सकते, तो उनके लिए ये हुक्म आज भी मौजूद है कि वो एक मिस्किन को खाना दे करके छुट्टी अपनी कर ले रोज़े से। इसी तरीके से ऐसा मरीज जो दायमुल मरीज़ है, कभी अच्छा नहीं होगा, तो उसके लिए भी है कि वो रोज़ा तोड़े और एक मिस्किन को खाना दे दे। लेकिन आप मरीज़ हैं, हो सकता महीना दो महीना छः महीना साल भर दो साल के आप मरीज़ हैं, लेकिन डॉक्टर ने मायूस नहीं किया है आपको, और वो लाइलाज मर्ज नहीं है, और आप अच्छे हो जाएंगे, इसकी उम्मीद कवि है, तो आप साल दो साल के रोज़े तोड़िए, पाँच साल के रोज़े तोड़िए, लेकिन जब सेहत याब होइएगा आप रोग को रोज़ा ही रखना होगा। यानी कि बीमार है कुछ दिन के लिए, दो साल चार साल के लिए प्रॉब्लम हो रही है, बीमारी हो रही है, लंबी खिंच रही है, तो बोली साहब क्या फिदिया दे दें? नहीं नहीं, सेहत याबी की उम्मीद है, तब तक आप इंतज़ार कीजिए कि आपको कज़ा ही करना होगा। लेकिन अगर दायमुल मरीज़ हैं कि अब कभी अच्छे नहीं हो सकते आप, या बूढ़ा बूढ़ी है जिसके लिए रोज़ा मिसल तौक के है, तो वो आज भी एक मिस्किन को फिदिया दे करके रोज़ा छोड़ सकता है। लेकिन जो कोई इस तरह का नहीं है, महीना रमज़ान का पाल है, उसको रोज़ा ही रखना है। फिर अल्लाह ताला कह रहा है अगर मरीज़ हो तब, ताकि कोई ऐसा ना समझे कि ऊपर की जो आयत है ताकत रखने वाले के लिए फिदिया देना, अभी इसको कैंसिल किया जा रहा है, अब सबको रोज़ा रखना होगा, तो कोई ये कह के अरे कहीं वो मरीज़ और मुसाफिर के लिए जो रुख्सत का हुक्म था वो भी तो नहीं कैंसिल हो गया, तो अल्लाह ने कहा नहीं नहीं उसको रखा है, नहीं जैसे पहले रखा था आज भी रखा है, कि अगर अब रोज़ा जो कि कन्फर्म है और हम यकीनी है हर आदमी के लिए, तो उसके बावजूद भी ये रुख्सत अपनी जगह बाकी है कि अगर कोई शख्स बीमार है या सफ़र पर है, फ़ैदत में अयामिन आइंदा रोज़ा रख लेगा, ये हुक्म अपनी जगह बाकी। अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, सख्ती नहीं चाहता है। अल्लाह के दीन की खूबी यही है इस्लाम की, कि ये सख्ती वाला दीन है ही नहीं। खड़े होकर नहीं नमाज पढ़ सकते, देखिए कितना आदमी बैठ के नमाज पढ़ता है, नफिल तो नफिल है, अगर फ़र्ज भी नहीं आप खड़े होकर पढ़ सकते तो बैठ के पढ़िए। रोज़ा रखने की इस्तेआत नहीं है, इंतहाई बूढ़े हैं, कमज़ोर हैं आप, बीमार हैं, दायमुल मरीज़ है, आप इफ्तार कर लीजिए। आप गरीब आदमी हैं, आप पर ज़कात नहीं फर्ज है, कौन इस्लाम आपसे ज़कात मांगता है? कौन इस्लाम आपको हज करने के लिए कह रहा है? ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला किसी भी शख्स को उसकी ताकत से ज़्यादा पाबंद नहीं करता। आसान दीन है, वजू करने पर आप कादिर नहीं हैं, आप तयम्मुम कर लीजिए, तो अल्लाह के दीन में आसानी है। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला तुकमिलु लिद्दा, अल्लाह ने मैं कहा कि हमने कहा कि कुछ दिन के हैं रोज़े, तो कुछ दिन का मतलब ये मत समझना कि रमज़ान के दो चार दिन रोज़े रख लिए हो गया कुछ दिन, नहीं, वाले तुकमिलु लिद्दा, पूरे महीने की गिनती पूरी करनी होगी। अगर 29 का महीना है तब, महीना किसको कहते हैं? दो चांद के दरमियान की जो मुद्दत होती है उसको महीना कहते हैं। अगर पूछे कि महीना किसको कहते हैं, तो कहिएगा कि एक हिलाल निकला है और अगले महीने जो हिलाल निकलेगा चांद, इसके दरमियान का जो लम्हा है ये महीना है। सोमवार को चांद निकला ना, अब आइंदा जिस दिन भी चांद निकलेगा, पहला चांद महीने का, गोया उस दिन महीना एंड हो जाएगा। अब ये जो दोनों चांद के दरमियान की मुद्दत है, इसकी पूरी गिनती 29 हो या 30 हो, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती, ना 28 हो सकती है ना 31 हो सकती, वो गिनती पूरी करनी होगी। इन्हें कि कुछ दिन डॉक्टर के काम चला लिया ना, बड़े तुक में लो लिदाई, गिनती पूरी करनी पड़ेगी। और जब गिनती पूरी हो जाए भैया,
और चांद दिख जाए तो अब चलो रात भर अल्लाह की तकबीर और कुबरियाई बयान करो कि अल्लाह ताला ने तुमको हिदायत दी इस्लाम की, अल्लाह ने तुम्हारे लिए रोज़ा रखना आसान फरमाया, तरावी पढ़ना आसान फरमाया, सदका तो खैरात देना आसान फरमाया, अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी करो और जाओ अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी के लिए दोरी का तमाम पढ़ो ईद की नमाज। इसी दरमियान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुआ का जिक्र किया कि जब मेरे बंदे मेरे मुतालिक पूछे, लोगों ने पूछा कि या अल्लाह या रसूलल्लाह हमारा रब करीब है कि दूर है, उसको चिल्ला के पुकारें कि आहिस्ता पुकारें, तो अल्लाह ने कहा कहिए कि मैं अपने बंदों से करीब हूँ, अर्श पर होते हुए भी करीब हूँ, करीब उनकी ओलू ही, वो अर्श पर है बुलंद लेकिन वो तुमसे करीब है, तुम्हारी जो दिल के खटके हैं उसको भी समझता है, तुम रो करके गिरिया दाड़ी आज ही और गिरिया दाड़ी के साथ अल्लाह को पुकारो। सहाबा कभी बुलंद आवाज से अल्लाह को पुकार रहे थे तो आपने कहा कि तुम किसी बहरे और गुंगे रब को नहीं पुकार रहे, वो तुम्हारे दिल के खटके को भी जानता है, गिरियादारी रो रो करके गिरियादारी के साथ आहिस्ता आहिस्ता पुकारो, उदू रब को तजर्रुअन व खुफिया इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन, अगर गिरियादारी नहीं है और खामोशी नहीं है, चिल्ला चिल्ला के मांग रहे हो और अकड़ के मांग रहे हो तब ये दुआ नहीं है, ये तजल्लुल और आजी नहीं है, रो गिड़गिड़ाओ इस तरीका से गुनगुनाओ गुनगुनाओ कि आवाज तक नहीं सुनने में समझ में आ रही, कोई कान लगाए भी कि क्या मांग रहा है तो बगल वाले आदमी को भी नहीं समझ में आ रही क्या कह रहा है, तुम क्या बोल रहे हो क्या गुनगुना रहे हो नाक से, उसको सिर्फ रब्बुल आलमीन समझे। सलफ सालेहीन की दुआओं के अंदर सिर्फ हमसा होता था, हम सिर्फ नाक की गुनगुना होता था, इस तरीके क्या कह रहा है वो जान रहा है, उसका रब जान रहा है, यह है तजर्रो यह है आजी। तो रमज़ान की आयतों के बीच में आगे भी मसला आ रहा है, बीच में अल्लाह ताला ने दुआ का जिक्र किया कि कहिए कि मैं अपने बंदों से करीब हूँ, अपने इल्म के अतबार से करीब हूँ, अपनी नुसरत और हिमायत के अतबार से करीब हूँ। ऐसी ही आयतों से जहमिया और हलूली फ़िरका, ये सूफियों का फ़िरका दलील पकड़ता है अल्लाह हमारे साथ है, कहेगा अल्लाह हलूल कर गया है हमारे अंदर, अल्लाह हर जगह मौजूद है, अरे नहीं नहीं अल्लाह की ज़ात अर्श पर, उसका इल्म हर जगह मौजूद है, मैं करीब हूं का मतलब कि तुम्हारी सुनता हूं, तुम्हारे दिल के खटके को जानता हूं, तुम पुकारो हमको ईमान और यकीन के साथ पुकारो और जल्दी मत मचाओ और हलाल खाओ हराम से परहेज करो, देखोगे कि तुम्हारी दुआ मैं कबूल करूंगा, देर सवेर तुम्हारी दुआ कबूल होगी, या हो सकता है कि जो मांग रहे हो उससे अच्छा दूंगा, अगर लेट हो रहा है तो हो सकता है कि तुम्हारे गुनाह को अल्लाह माफ कर रहा है, लेकिन कुछ ना कुछ फायदा होगा। तो आयतों के दरमियान अहकाम रोज़े के अहकाम के दरमियान में दुआ का जिक्र का मतलब यह है कि रोज़ेदार की दुआ कबूल होती है, इसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि मैं रोज़े से रहता हूँ ताकि मैं पसंद करता हूँ कि मेरे आमाल अल्लाह को रोज़े की हालत में पेश किए जाएं, तो रोज़े की हालत में दुआ करोगे तो दुआएँ कबूल होंगी, सदका दोगे कबूल होंगी। उसके बाद अल्लाह ताला ने एक एक, एक ये तो दो पोर्शन हुआ कि पहले था ऑप्शनल कि रोज़ा रखो या इफ्तार करो, उसके बाद हो गया कंपलसरी सिर्फ बूढ़े और दायमुल मरीज लोगों के लिए फिर दिया रह गया। अब शुरू में ये था कि रमज़ान की रातों के अंदर अगर ईशा के बाद सो गए या इफ्तार के बाद सो गए तो सोने के बाद अगर नींद लग गई तो जग करके खा नहीं सकते थे और बीवी को भी रात में इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। कुछ सहाबी से ऐसे ही मामला हुआ, बेचारा आया घर में कमा करके दिन भर का थका मादा मजदूर अपने खेत में काम किए हुआ, घर में कुछ नहीं था, बीवी गई बगल के पड़ोस के घर से लाने के लिए कुछ आटा वगैरह उधार लेने के लिए गई या कुछ लेने के लिए गई, जब तक वो आई बंदा सो चुका था, अफसोस करके रह गई। दूसरे दिन गया काम करने के लिए, फिट खा के गिर गया, खाट पर उठा कर घर लाया गया। अब बाद एक सहाबी से ऐसा भी हुआ कि बीवी सो चुकी है और उसको ज़रूरत है बीवी से मुकारबत की, तो बीवी ने कहा कि मेरी नींद लग गई थी, अब मैं आपके लिए इस्तेमाल के लायक नहीं हूँ, जायज़ नहीं हूँ, लेकिन कहा कि नहीं नहीं तुम ऐसे ही बोलती हो। नतीजा ये हुआ कि वो वाक़ हो गए अपनी बीवी पर। अल्लाह रब्बुल आलमीन देखा कि इंसान एक महीना शायद सोने के बाद अगर खाए नहीं और अगर नींद लग जाए तो बीवी इस्तेमाल एक महीना न करे, और दिन में तो वैसे ही हराम है रोज़े की वजह से, तो मुश्किल में पड़ जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर कानून के अंदर अपनी तब्दीली की और आसानी पैदा फरमा दी, कहा कि रमज़ान की रातों में तुम्हारे लिए बीवी से जमा हलाल है, हम भी सभी हलाल हैं, याद रखो वो तुम्हारा लिबास है तुम उनके लिबास हो, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, लिबास हो एक दूसरे की जीनत हो, एक दूसरे का ऐब छुपाते हो,
एक दूसरे की ज़रूरत हो, लिबास वो तुम्हारा लिबास तुम उसके लिबास, तुम दोनों एक दूसरे की ज़रूरत हो और एक दूसरे से इतने करीब हो जितना कि लिबास इंसान के जिस्म से करीब होता है। अल्लाह जानता है कि तुमसे गलती हो रही है, होगी, तो अल्लाह ताला कानून लेके पलट रहा है और तुमको माफ़ करता है जो गलती हुई हुई। अब जाओ, अब से बीवी के साथ हम बिस्तर हो, खाओ पियो, मगरिब के वक्त से लेकर के सुबह सादिक होने तक, सोने से पहले खाओ, सोने के बाद खाओ, सोने के बाद बीवी से मुजामियत करो, सोने से पहले करो, तुम्हारी देर रात में सब हलाल है। लेकिन एक लफ्ज़ पर गौर कीजिए, कतब वक्तबू मा कतब अल्लाह लकुम, अल्लाह ने जो कुछ लिखा है इसको तलाशो। मुलाकात सिर्फ लज्जत के लिए नहीं होनी चाहिए, औलाद की तलब के लिए होनी चाहिए। और इसलिए बीवी से मुलाकात आदमी करे कि अपने भी पाक दामन बने और अपनी बीवी को भी पाक दामन करें जी, ताकि गलती का ना आपसे सुदूर हो ना आपकी बीवी से सुदूर हो। और ये बात भी अहले इल्म ने कहा है कि अल्लाह ने रमज़ान की रातों में शब कदर भी रखा है, तो शब कदर की तलाश भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि बीवी के साथ ही रात में वक्त गुजार रहे हो और शब कदर की तलाश नहीं कर रहे हो। बीवी शब कदर के बाद रमज़ान के बाद भी मिल जाएगी और हर रात मिलेगी इंशाल्लाह, आपकी आपकी बीवी है, आपके लिए अवेलेबल है। लेकिन ऐसा ना हो कि बीवी के साथ लुत्फानंदोज़ होने में तुम्हारी रातें रमज़ान की बाबरकत रातें निकल जाएँ, ख़त्म हो जाएँ। लिहाजा इसका भी ख्याल रखना और खाओ पियो यहाँ तक कि सुबह सादिक हो जाए। सुबह सादिक होने तक अजान तक खाओ पियो, और मस्जिद में जब इत्तेकाफ़ में बैठे हुए हो और अगर बीवी मिलने के लिए आई या तुम किसी ज़रूरत बशीरी की वजह से घर में गए तो बीवी को शहवत के साथ छू भी नहीं सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये सब अहकाम बताता है, ये सब हुदूद हैं, ये सब मुहर्रमात हैं, ममनूआत हैं, लिहाजा इनके करीब भी मत होना। ये नहीं कि करना न करना नहीं, ये नहीं कहा गया कि करना मत, ये सब गलती मत करना, कहा करीब भी मत फटकना इनके, ताकि तुमसे ये गलती ना हो। कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु आयातिही लिन्नास, अल्लाह अपनी आयतों को खोल खोल करके ऐसे ही लोगों के लिए बयान फरमाता है ताकि लोग तक्वा शियार हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अहकाम को समझने और उस पर अमल करने की हम सबको उन पर अमल करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। वबिल्लाहि तौफीक, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।